नमस्कार दोस्तों, मैं हूं तपन और मेरा YouTube चैनल टेक्निकल सर्विस हीरो में आप सभी लोगों का स्वागत है। हमारे YouTube चैनल को किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब सिर्फ एक ही बार करना। अगर सब्सक्राइब कर लिया तो बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियोटी अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिए और बहुत बहुत शेयर कीजिए। दोस्तों ये है 3518 कामिंग्स BS4 ये ट्रक है। दोस्तों ये गाड़ी मेरा पास आया था, कभी स्टार्टिंग प्रॉब्लम के लिए हंटिंग कर रहा था इंजन और पिकअप छोड़ दे रहा, स्टार्ट नहीं हो रहा। कभी स्टार्ट होता, कभी स्टार्ट नहीं होता है। तो दोस्तों सबसे पहले इसको फ्यूल सिस्टम को हम चेक किया, देखा फ्यूल लाइन में सब कुछ ठीक है, ओके। अभी देखिए हम पुश चाबी ऑन करके स्टार्ट कर रहा, तो एक बार स्टार्ट हो गया, तो द्वितीय बार स्टार्ट कर रहा, स्टार्ट नहीं हो रहा, तो इसमें गाड़ी राउंड ले रहा। तो ऐसे ही प्रॉब्लम था गाड़ी में, कभी स्टार्ट होता, कभी स्टार्ट होता नहीं है, और स्टार्ट हो जाने के बाद हंटिंग करता है। दोस्तों कामिंग्स BS4 ये गाड़ी इलेक्ट्रॉनिक गाड़ी है, इसीलिए हम इसमें इंग्लैंड 6 पोर्टेबल अडेप्टर लगाया और लगा के इसमें डायग्नोसिस करके देख रहा है जिसमें क्या क्या फॉल्ट कोड आया कि नहीं, वो भी हम चेक कर ले रहा। तो अभी देखिए वो मिनी अडेप्टर लगा के मेरा पास टैब है उसका साथ कनेक्ट किया और करके फॉल्ट कोड भी हम सब चेक कर रहा। अभी फॉल्ट कोड चेक करने का बाद में पता चल जाएगा जी इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो देखिए दोस्तों इसमें एक ही फॉल्ट कोड आया है, वो एक्टिवेट और अनएक्टिवेट कोई फॉल्ट कोड नहीं है, वो भी इंजेक्टर का फॉल्ट कोड दिया हुआ है। तो सबसे पहले देखिए इसको जो इंजेक्टर का जो कपलर है वो कपलर को हम खोलेगा, खोल के इसका वोल्टेज चेक करेगा, इसका अंदर में जो वायरिंग है वो भी हम चेक कर लेगा। तो अभी खोल के इसके वोल्टेज और ये चेक किया तो ठीक है। तो उसके बाद हम सिलेंडर हेड कवर जिसको टाबिट कवर बोला जाता है वो भी हम खोल रहा। तो दोस्तों बहुत दोस्त ने मेरे को कमेंट किया था जो BS4 कामिंस गाड़ी का सिलेंडर हेड कवर का साथ में वायरिंग हार्नेस है इसको कैसे खोलेगा। तो उसी भाई लोग के लिए वीडियो बनाया था और एक गाड़ी प्रॉब्लम भी आ गया था मेरा सामने में। तो देखिए अभी सिलेंडर हेड कवर खोलने के लिए क्या क्या खोलना पड़ता है। तो सबसे पहले हम सिलेंडर हेड कवर का देखिए जो ऊपर का बोल्ट है वो बोल्ट को हम खोल रहा, और उस बोल्ट खोलने का बाद इसको आराम से सिलेंडर हेड कवर जिसको टाबिट कवर बोला जाता है उसको उठाएगा। देखिए अभी किस वजह से उठाया आपको पता चल गया। हाँ दोस्तों इसमें देखिए जो 3 नंबर जो इंजेक्टर है इसका 3 नंबर इंजेक्टर का जो वायरिंग है, देखिए वायरिंग इसको इंजेक्टर का ऊपर में वो जो नाट खोला हुआ तार घोसा हुआ में, इसका मतलब इसमें शॉर्ट सर्किट होके ये नाट गल गया। देखिए अभी इसको तार का गोड़ा से गला हुआ है, तो इसको फिर से हम रिपेयर करेगा और रिपेयर करके इसको सेटिंग करेगा। काहे के लिए दोस्तों ये कॉम्प्लीट वायरिंग का दाम बहुत ज़्यादा है, तो इसमें कॉम्प्लीट वायरिंग अभी मिलेगा भी नहीं, तो हम उसी को रिपेयर किया और रिपेयर करके वो तो नाट लगा दे रहा। देखिए इसमें इसको इंजेक्टर का माथा में नाट लगा दे रहा, और लगाने का बाद फिर से इसको और एक बार बढ़िया से और जो इंजेक्टर है उसको भी हम चेक कर लेगा, कोई नाट लूज हो गया कि नहीं, ढीला हो गया कि नहीं, वो भी हम चेक कर लेगा। और चेक करने का बाद फिर से सिलेंडर हेड कवर को हम फंसा देगा। देखिए अभी इंजेक्टर है 1 2 3 4 5 6 सब इंजेक्टर है, तो इसमें लगा हुआ है इलेक्ट्रिक वायरिंग का जो तार है वो लगा हुआ है। हर इंजेक्टर में 2-2 किस करके तार लगा रहता है। अभी दोस्तों इंजेक्टर मेरा सब ठीक दिखाई दे रहा, तो इसका बाद में फिर से और एक बार हम डायग्नोसिस करके देखेगा जो इसमें फॉल्ट कोड गया कि नहीं है, वो देखा चला गया। तो उसके बाद हम जो सिलेंडर हेड का टाबिट कवर उसको फिटिंग कर रहा, कंप्लीट कर दे रहा, और इसका बाद कंप्लीट हो जाने का बाद में हम फिर से और एक बार पुश चाबी को ऑन करेगा और ऑन करके इसको चेक करेगा जो मेरा इंजन स्टार्ट हो रहा कि नहीं, और इंजन में पिकअप फुल पिकअप ले रहा कि नहीं, हंटिंग हो रहा कि नहीं, वो भी हम डिटेल्स में चेक करेगा। चेक करने का बाद फिर से एक बार रोड में गाड़ी ले जाके चला के भी चेक कर लेगा। उसके बाद कस्टमर का हाथ में गाड़ी को हैंड ओवर करेगा। देखिए अभी सिलेंडर हेड कवर मेरा टाइट हो चुका है, और अभी गाड़ी का जो
पुश चाबी है इंजन का, उसको पुश चाबी को ऑन करके इंजन को हम स्टार्ट करेगा। दोस्तों इंजन स्टार्ट हो गया, अभी इंजन स्टार्ट में है और एक्सीलरेटर पकड़ के भी देख रहा है, जो पूरा इंजन का पिकअप भी ले रहा। इसका मतलब मेरा काम सक्सेस है। तो भी दोस्तों हम गाड़ी को और एक बार रोड टेस्ट लेके चेक कर लेगा और उसका बाद में हम कस्टमर कार्ड में गाड़ी को हैंड ओवर कर देगा। दोस्तों कभी कभी इंजेक्टर का ऐसे प्रॉब्लम आ जाता है तो गाड़ी स्टार्ट होता है, अगर कभी होता भी नहीं है। दोस्तों कुछ टाइम चलने के बाद जब इंजन गर्म हो जाता है उस टाइम ज़्यादा करके इंजन का नॉकिंग का प्रॉब्लम आता है और कभी कभी इंजन ऑफ भी हो जाता है।